हेलो फ्रेंड्स, देखिए डॉम्स का ट्राउन प्लस मैकेनिकल कंपास बॉक्स बहुत ही बेस्ट क्वालिटी के साथ में ओनली 160 रुपीज़ की रेंज में बहुत ही शानदार यहाँ पर आपको ट्राउन ज्योमेट्री बॉक्स मिल जाएगा। जिसकी क्वालिटी की बात करें, बहुत ही शानदार क्वालिटी, आपको कम बजट में बहुत ही शानदार प्रोडक्ट देखने को मिल जाएगा। इसकी क्वालिटी बहुत ही शानदार। चलिए हम इसको ओपन कर देखते हैं, इसके अंदर क्या क्या पार्ट्स अपने को देखने को मिलेगा। जैसे ही गाइज हम इसको ओपन किया है, यहाँ पर आप देख सकते हो बहुत ही बेस्ट क्वालिटी के साथ में ओनली 160 रुपीज़ में बेस्ट ज्योमेट्री बॉक्स देखने को मिलेगा।